Hello guys, welcome to our channel annujindal.in. My name is Chetan and this video is on the demand of aspirants. So, काफी दिनों से मेरे पास queries आ रही हैं या request आ रही हैं that sir please make a video on how we can attempt the quant section because as we know RBI grade B is just around the corner और काफी ज्यादा aspirants को anxiety थोड़ी सी create होने लगी है regarding quant because quant का थोड़ा level high है, it's also lengthy. एंड वेन वी अटेम्प्ट मॉक्स तो हमारे स्कोर्स उतने अच्छे नहीं आ रहे होते हैं सो वी गेट अ लिटल एंशियस कि भाई व्हाट आर वी डूइंग रॉन्ग हाउ वी कैन इम्प्रूव आर परफॉर्मेंस मैंने बहुत बार बोला है दैट आरबीआई ग्रेड बी में इट्स अलॉट अबाउट सिलेक्शन ऑफ द राइट क्वेश्चन दैट विच क्वेश्चन यू आर अटेम्प्टिंग फर्स्ट बिकॉज इन द इंटायर पेपर देर विल बी सम क्वेश्चन विच आर मोर लेंदी सम क्वेश्चन विच आर लेस लेंदी देर वुड बी सम क्वेश्चन विच आर मोर डिफिकल्ट and some questions which are less difficult. So choice of questions also impact our score. So पहले कुछ I will be discussing some general guidelines. पहले कुछ general guidelines को मैं discuss करूँगा आप लोगों के साथ. And then I will discuss with the help of a mock test. एक quant section का mock test मैंने create किया है. उसके through live फिर हम देखते हैं कि कैसे हम you know choice of questions कर सकते हैं. How we can maneuver, how we can move forward with the actual test. ठीक है तो पहले कुछ general guidelines की बात करूंगा guys मैं So it's very important first of all and this I think most of us knows that we should be able to identify our strong areas and our weak areas. And identification of strong areas and weak areas could be very well done through the mock test. जो भी mock test है उसके through you can easily judge that which are the strong areas and which are the weak areas. Now how this you know classification will help you in the exam so strong areas ke jo question honge so you can identify those questions and you can you know after seeing the question agar lagta hai doable hai then you can go for those questions because you are confident that I can do this particular topic easily and the weak area questions so don't make this mistake ki agar aapka koi weak area hai so do not outrightly skip the weak area questions because many a times we do this mistake ki for example सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट इज माय वीक एरिया आई विल नॉट अटेम्प्ट एनी क्वेश्चन सो डोंट गो विद दैट रिजिड माइंडसेट व्हाई बिकॉज इट मे हैपन दैट अ सिंपल क्वेश्चन वुड बी देयर इन द एग्जाम फ्रॉम सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट बट यू आउटराइटली यू नो इग्नोर दैट क्वेश्चन सो बी अ लिटल अवेयर इन द एग्जाम दैट इट मे हैपन दैट योर स्ट्रॉन्ग एरिया फ्रॉम योर स्ट्रॉन्ग एरिया अ वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन मे बी आस्क यू माइट हैव टू स्किप इट एंड फ्रॉम योर वीक एरिया एन इजी क्वेश्चन कुड बी आस्क You can attempt it. Okay, so be flexible. Okay, so it's very important that we don't go with a very rigid mindset. We have to improvise. Improvisation बहुत important हो जाएगी, ठीक है? वही मैंने लिखा है यहाँ पे. Improvisation is very very important in the exam. And also, whenever you are attempting mocks, so you have to. Every mock test is different. So you have to improvise. You don't go. You cannot go with a set strategy or a rigid mindset. Okay. Then after that, data sufficiency questions. So डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन जो होते हैं देखने में दे लुक वेरी लेंदी बट मेनी ऑफ दोज क्वेश्चन कैन बी डन विद मिनिमल कैलकुलेशन एंड विदाउट विद मिनिमम यूज ऑफ पेन मेनी ऑफ डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन आप मिनिमम यूज ऑफ पेन के साथ कर सकते हो कुछ क्वेश्चन तो हम सिर्फ पढ़ के भी कर लेते हैं बट सिंस दिस इज आरबीआई ग्रेड बी सो इट्स नॉट ऑलवेज द केस कि आप सिर्फ पढ़ के अटेम्प्ट कर लो सो यू माइट हैव टू यूज पेन ऑल्सो But still, many of the data sufficiency questions could be done in lesser amount of time, provided that you have practiced a lot of data sufficiency questions. After that comes data interpretation. Now, this is a major doubt, a major query, I would say confusion, that whether data interpretation should be done in the first or in the last. So, I have told you multiple times that data interpretation question is a risky venture. Because if you got it right, then you will get 5 marks. But if you got it wrong, or let's suppose you are not able to solve it then you will lose your time also and you will also be not able to get any marks out of it so that is why it is a risky venture so generally by default as a rule of thumb it is advisable that data interpretation should be done in the last but if you are very very confident if your DI is very very strong and let's suppose in the examination you come across a question which is not that lengthy then only I would say you can go for data interpretation but generally DI questions can be attempted at the last if the time is left okay yes then attempt all 10 mock tests very very important sare mock tests aap attempt karke jao
okay, don't, you know, ignore the importance of mock tests. Do attempt all the mock tests and do analyze them properly, because through analysis only you will be able to see which are my strong areas, which are my weak areas. You have to also analyze that which questions I spent more time, I should have skipped it, okay, what did I do wrong. All those analysis you have to do on your own, okay. This much work has to be done if you want to score good, because then only you will be able to judge कि कहां मैंने टाइम वेस्ट किया, वेयर कुड आई हैव सेव्ड टाइम, वाज आई स्टक इन अ पर्टिकुलर क्वेश्चन, वाज माय यू नो ईगो, डिड माय ईगो केम इन बिटवीन इन सम क्वेश्चन, कि कोई क्वेश्चन मुझसे सॉल्व नहीं हो रहा एंड आई वाज नॉट यू नो मूविंग फॉरवर्ड. कई बार ऐसा होता है कि दैट सम क्वेश्चन, हम कोई क्वेश्चन देखते हैं, हमको लगता है यस आई कैन सॉल्व इट, बट वी फॉरगेट दैट वेदर दैट क्वेश्चन कुड बी डन इन 2 मिनट्स और नॉट. मतलब एक 2 मिनट्स एक थ्रेशोल्ड मैंने आप यहां पे लिख दिया है कि दैट whenever you see any question in the exam of quant, you can see that whether this question can be done in 2 minutes or not. If the answer is yes, you can attempt it. If the answer is no, you can mark it for review and you can attempt in the second round. ठीक है? Because 2 minutes से अगर कोई question ज़्यादा ले रहा है, then it means that it will take a lot of your time, because there must be some questions, other questions which can be done within 2 minutes. वो 2 minutes का थोड़ा सा इस चीज़ को लेके ध्यान रख सकते हैं. ठीक है? Then after that, मार्क फॉर रिव्यू, वही मैंने आपको बोला कि मार्क फॉर रिव्यू जो ऑप्शन होता है इन द एग्जामिनेशन, डू यूज इट वाइजली, बिकॉज यू कैन मार्क दोज क्वेश्चंस फॉर रिव्यू विच, देखो मार्क फॉर रिव्यू में दो चीजें होती है, मार्क फॉर रिव्यू एंड आंसर्ड, मार्क फॉर रिव्यू एंड नॉट आंसर्ड. सो मार्क फॉर रिव्यू एंड आंसर्ड इज फॉर दोज कि जो आपने आंसर कर दिया बट यू माइट हैव सम डाउट अबाउट द सोल्यूशन. वैसे मार्क फॉर रिव्यू एंड आंसर्ड आई डोंट फील इट इज वेरी यूजफुल, बिकॉज वही मार्क करना चाहिए जिसके लिए हम श्योर है ना. और मार्क फॉर रिव्यू एंड अनआंसर्ड का मतलब हुआ कि दैट क्वेश्चन जिसका आपको लगता है आई कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन बट इट विल टेक मोर टाइम, सो आई विल अटेम्प्ट इट इन द सेकंड राउंड. सो यूज दिस यू नो फीचर वेरी वेरी वाइजली फॉर योर बेनिफिट. एंड देन डोंट डू एंग्जाइटी प्रोवोकिंग क्वेश्चंस फर्स्ट. देखो ऐसे क्वेश्चन पहले मत करो जो आपकी एंग्जाइटी इंक्रीज कर दे, मतलब लेंथी क्वेश्चन, डिफिकल्ट क्वेश्चन, जनरली उनको हमें बाद में ही करना चाहिए. अब नाउ आई वुड वॉन्ट टू मूव टू द एक्चुअल मॉक टेस्ट so that I can just show you. So quant section, today we are going to discuss the quant section only. ठीक है? All right. So I'm starting with the test and I'll try to show you कि किस तरीके से आप लोग move forward कर सकते हैं, question को किसको skip कर सकते हैं. Okay. देखो this is very subjective because हर किसी का strong area और weak area different होगा. But still you will get some general idea about how we can you know move forward with the questions. ठीक है? चलिए start करते हैं. ओके तो इस तरीके से जब भी आपका क्वांट सेक्शन आएगा इन द एक्चुअल एग्जाम 25 मिनट्स यू विल बी गेटिंग 30 क्वेश्चंस. ठीक है? आंसर्ड नॉट आंसर्ड ऑल ऑफ दीज थिंग्स. और इस तरीके से यू हैव द इंफॉर्मेशन. सम क्वेश्चन देखो, सम क्वेश्चंस आर देयर जिसमें इंफॉर्मेशन होती है एंड सम क्वेश्चंस आर देयर इन विच देयर इज नो इंफॉर्मेशन. सो इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चंस आर जनरली दोस क्वेश्चंस जिनके अंदर मल्टीपल क्वेश्चंस होते हैं, लाइक डीआई क्वेश्चंस हो गए या आपके और अदर टाइप के क्वेश्चंस हो गए. तो जैसे इसको देखोगे तो दिस इज द इंफॉर्मेशन, दिस इज द डीआई क्वेश्चन एंड देन यू विल यू हैव हियर द क्वेश्चन. सो डीआई में जनरली 3, 4, or 5 क्वेश्चंस यू गेट. ओके, सो माय पर्सनल स्ट्रेटजी वुड बी कि अगर देखना भी हो अगर आपको, तो एक बार आपने देख लिया कि डीआई का क्वेश्चन है, ओके थोड़ा लेंदी हो सकता है ये, तो डीआई का क्वेश्चन मैं जनरली स्किप करता हूँ. आई जनरली स्किप, माई स्ट्रेटजी इज स्किप द डीआई बिकॉज आई एम नॉट दैट कॉन्फिडेंट कि मैं देखते ही कर दूंगा. मतलब there is risk in DI question, so I don't want to take risk. So मैं क्या करूंगा, मुझे पता है 3-4 question तो होते ही है, so I will move to 5. अब यहाँ पे भी time save करना है, you go to 2, you go to 3, so you are wasting time in that also, in skipping the question. So I'll directly move to 5. फिर मैं check कर लूंगा कि 5th question DI का है कि नहीं है, because 4 भी हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं, तो 5th question DI का नहीं है, तो मैं इस पे जा सकता हूँ. I can try to do this. अब इसको पढ़ के देखते हैं, let us try to read this question. कैसा question है? अब देख के समझ में आ रहा है, दिस इज अ डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन एंड दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस. अब दो डिसीजन यहां पे आपको लेने हैं, एक तो क्या मेरा प्रॉफिट एंड लॉस टॉपिक स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है, इज प्रॉफिट एंड लॉस माय स्ट्रॉन्ग एरिया. इफ द आंसर इज यस, देन आई विल यू नो रीड दिस क्वेश्चन और फिर मैं देखूंगा दैट कैन आई आंसर दिस क्वेश्चन इवन विदाउट यूजिंग पेन. पूछा क्या है, व्हाट इज द प्रॉफिट और लॉस परसेंट मेड बाय मनीष आफ्टर सेलिंग वन डस्टर. अब प्रॉफिट एंड लॉस परसेंट रिक्वायर्स टू वेरिएबल्स, that is cost price and selling price. And very very important, even if you have the ratio of cost price and selling price, then also you can calculate the profit percent.
बिकॉज एब्सोल्यूट प्रॉफिट नहीं पूछा है. सो बी वेरी वेरी अवेयर इन दिस. और ये चीजें कैसे आएंगी, वेन यूर कॉन्सेप्ट आर स्ट्रॉन्ग, वेन यूर प्रैक्टिस अ लॉट, तो आप देख के समझ जाओगे कि. और एंड ऑल्सो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू लुक एट द ऑप्शंस ऑल्सो बिफोर सॉल्विंग द क्वेश्चन, बिकॉज ऑप्शन से भी कई बार हमको समझ में आता है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, इफ इन एवरी ऑप्शन यू आर गिवन दैट स्टेटमेंट वन इज करेक्ट, फॉर एग्जाम्पल, या स्टेटमेंट वन इज सफिशियंट, तो स्टेटमेंट वन को हमको चेक करने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी. फिर वी कैन चेक द अदर वंस बिकॉज वन इज एनी वे सफिशियंट, समथिंग लाइक दैट. सो डू मेक यूज ऑफ द ऑप्शन, ऑप्शन को भी पढ़ के उससे यू गेट बेनिफिट अ लॉट ऑफ टाइम्स. Now in this question, I can read first of all ki whether any statement, like only statement 2, only ka option kaun sa hai, other options are of 2 statements together, only option mein sirf D hai. So I can check only, is only statement 2 sufficient, pehle main isko check kar sakta hu. To agar aap isko check karoge to without solving mujhe samajh mein aayega ki haan, from here I can get the ratio of PP and SP. To ek cheez samajh mein aa rahi hai ki haan, 2 alone answer dega. बाकी ऐसे ही अगर ऑप्शंस, इफ ऑप्शंस वुड हैव बीन डिफरेंट, आई कुड हैव चेक फॉर 1 आल्सो, 3 आल्सो, बट इनको बहुत ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है. देखो 2 अलोन, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को देखोगे 2 अलोन आंसर दे रहा है, और 1 और 3 को देखोगे तो यहां से यू विल गेट सर्टेन वेरिएबल्स, बट इफ यू ट्राई टू कंबाइन 1 एंड 3 तो तब भी आंसर नहीं मिलेगा. सो डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन जनरली आई विल अटेम्प्ट बिकॉज मुझे, मेरा पर्सनली वो स्ट्रॉन्ग एरिया है. ठीक है, इस तरीके से देन वी कैन मूव फॉरवर्ड. क्वेश्चन 6, नाउ इफ यू लुक एट दिस क्वेश्चन, दिस इज द क्वेश्चन ऑफ पार्टनरशिप. ठीक है, अब पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, और यहाँ पे अगर आप देखोगे यू विल गेट 3 वेरिएबल्स, फर्स्ट क्वार्टर, सेकंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर. तो यहाँ पे अब जजमेंट करना है कि क्या ये क्वेश्चन हम लोग कर सकते हैं. ठीक है, अब 3 वेरिएबल्स लग रहे हैं, 3 वेरिएबल्स लग रहे हैं, तो दिमाग में द थॉट विल कम टू अस कि यस दिस कुड बी अ लिटिल लेंथी, ये लेंथी हो सकता है, बट सिर्फ 3 वेरिएबल्स पढ़ के भी हम जज नहीं कर सकते. बिकॉज अब इसमें भी देखना है कि इस इंफॉर्मेशन, देखो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर क्वेश्चन लेंथी लग रहा है आपको, तो क्या उस पर सिंगल क्वेश्चन है या मल्टीपल क्वेश्चन है. बिकॉज अगर एक ही क्वेश्चन होगा देन इट इज नॉट वाइज टू इन्वेस्ट दैट मच टाइम, बट ये जब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं तो समटाइम्स यू गेट 2 or 3 क्वेश्चन. तो उस तरीके से यहाँ पे हमको जजमेंट करना है. अब यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन गिवन है उसके हिसाब से आपको जज करना है. तो देख के क्वेश्चन को, हो सकता है आपको लगे लेंथी है, तो इफ यू फाइंड कि 2 मिनट में नहीं होगा तो स्किप दिस क्वेश्चन. ठीक है, इसको आप स्किप कर सकते हो. लाइक देयर आर 2 क्वेश्चन, 7th क्वेश्चन इज ऑल्सो ऑन दिस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन. उसके बाद 8th क्वेश्चन पे आएंगे. अभी 8th क्वेश्चन है, अगेन अ क्वेश्चन फ्रॉम डेटा सफिशियंसी. ये भी डेटा सफिशियंसी का क्वेश्चन है, फ्रॉम द टॉपिक ऑफ टाइम एंड वर्क. टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है. तो टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन, अब अगेन यू हैव टू सी वेदर टाइम एंड वर्क इज अ स्ट्रॉन्ग एरिया और नॉट, वेदर यू नो ऑल द कॉन्सेप्ट्स ऑफ टाइम एंड वर्क. तो एरिथमेटिक का अच्छा प्रपोर्शन है, एंड आई थिंक एरिथमेटिक सभी का स्ट्रॉन्ग होना चाहिए. ठीक है, सो यहां से अगर आप देखोगे तो अगेन दिस क्वेश्चन ऑल्सो इफ यू ट्राई टू सॉल्व इट विदाउट पेन, इसको हम सॉल्व कर सकते हैं. मतलब डेटा सफिशियंसी में काफी कुछ हम जज कर सकते हैं कि हाउ मेनी वेरिएबल्स की कौन सा, जैसे फॉर एग्जांपल हमें क्या निकालना है, व्हाट इज द वैल्यू वी हैव टू कैलकुलेट है, एंड व्हाट आर द वेरिएबल्स वी रिक्वायर. अब मल्टीपल वेरिएबल्स हैं, ठीक है, तो अगर 2 वेरिएबल्स हैं तो 2 इक्वेशंस होनी चाहिए टू आंसर दैट जनरली. ठीक है, तो उस तरीके से आपको जज करते हुए चलना है इन क्वेश्चंस को. राइट, इस तरीके से आप चल सकते हो. लाइक ये अगला क्वेश्चन आ गया, दिस इज ऑल्सो अ कॉमन टाइप ऑफ क्वेश्चन बीइंग आस्क्ड, क्वांटिटी 1, क्वांटिटी 2, क्वांटिटी 3. 2 या 3 क्वांटिटीज होती हैं, यू हैव टू कैलकुलेट देयर वैल्यू एंड कंपेयर देम, एंड कंपेयर देम. अब 2 होती है तो इट्स लिटिल लेस लेंथी, बट व्हेन देयर आर 3 क्वांटिटीज देन इट कैन टेक मोर टाइम. ये 2 मिनट से ज्यादा भी ले सकता है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन डूएबल है, ये क्वेश्चन डूएबल है, बट इट इज लेंथी. तो उसको लेंथी क्वेश्चन को भी आप बाद में कर सकते हो, मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो. सो दोस क्वेश्चंस व्हिच आर लेंथी बट व्हिच यू फील यू कैन डू, देन यू कैन मार्क फॉर रिव्यू. ठीक है, इस तरीके से आप लोग चल सकते हैं आगे. देन क्वेश्चन नंबर 10 यू हैव, अगेन दिस इज अ डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन भी डेफिनेटली आप कर सकते हो. ठीक है, पढ़ के भी कर सकते हो, या इफ यू वांट टू यूज पेन, मिनिमम पेन को यूज करके भी ये क्वेश्चन करा जा सकता है. तो इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चन को जज करना है. ये लाइक दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, फिलर क्वेश्चंस जिसमें ब्लैंक्स होते हैं, ये क्वेश्चन भी जो होते हैं, आई हैव टोल्ड अलॉट, आई हैव डिस्कस्ड दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस इन माय रिवीजन क्लासेस. तो जो भी लोगों ने रिवीजन क्लासेस मेरी नहीं देखी है, यू कैन गो टू आवर चैनल anujindal.in एंड यू कैन वॉच ऑल माई प्रीवियस वीडियोस. तो ये फिलर क्वेश्चन मैंने डिस्कस करे हैं, एंड आई हैव टोल्ड दिस थिंग दैट फिलर क्वेश्चन में कुछ पैटर्न रहता है. मतलब क्योंकि क्या होता है, मोस्टली लीनियर इक्वेशन फॉर्म होती है, और लीनियर इक्वेशन में जो भी आपके 2 वेरिएबल्स होंगे मिसिंग, फॉर एग्जांपल एक्स एंड वाई, वो एक प्रोपोर्शन में मूव करते हैं, या तो इनवर्स प्रोपोर्शन होगा या डायरेक्ट प्रोपोर्शन होगा. तो दोस थिंग्स आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि कैसे आप अपना टाइम सेव कर सकते हो इन दिस क्वेश्चन. ठीक है,
इसी तरीके से एंड यू विल गेट सर्टेन क्वेश्चंस विच आर नीदर डेटा सफिशियंसी नॉर क्वांटिटी बेस्ड नॉर फिलर्स, वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, नॉर्मल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। तो उसमें भी जरूरी नहीं है कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हमेशा इजी ही होते हैं। वी हैव दिस यू नो इंप्रेशन इन आर माइंड कि अगर डेटा सफिशियंसी होगा, क्वांटिटी बेस्ड होगा तो वो लेंथी होगा, मुश्किल होगा, बट इफ द क्वेश्चन इज अ नॉर्मल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन तो वो आसान होगा। डोंट बी इन दिस मिथ, ये मिथ है, बिकॉज इट इज वेरी मच पॉसिबल कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी काफी ट्रिकी हो सकता है। लाइक फॉर एग्जाम्पल दिस क्वेश्चन कुड टेक अ लॉट ऑफ टाइम, अगर तो वही डिपेंड करता है कि अगर आपने सिमिलर टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस करे हैं देन यू गेट द कॉन्फिडेंस और फिर आप डायरेक्टली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। यस, देन यू हैव दिस क्वेश्चन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, क्वांटिटीज दे रखी है, दिस क्वेश्चन कुड बी डन, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है आपको, वन रूट इज द स्क्वेयर रूट ऑफ द अदर, फाइंड द वैल्यू ऑफ के की। देखो रूट्स निकालने में अगर आप क्विक हो, ठीक है, तो यहाँ से के की वैल्यू आप इजिली निकाल लोगे। और यहाँ पे कॉमन रूट गिवन है आपको, ठीक है, जब कॉमन रूट गिवन है तो उस केस में क्या होगा, आप वहां से उनको इनको इक्वल करके आप यहाँ से के की वैल्यू इसमें निकाल सकते हो। तो यहां से भी k की वैल्यू निकल सकती है, यहां से भी निकल सकती है। तो इस तरीके से यू हैव टू मूव विद दिस क्वेश्चंस। देन अगेन अब देखो एक और DA का क्वेश्चन आ गया, एंड आई हैव टू पाई चार्ट्स। अब दो पाई चार्ट्स हैं और इन्फॉर्मेशन गिवन है। तो अगेन DA का क्वेश्चन में आई विल नॉट वेस्ट टाइम, आई विल मूव फॉरवर्ड बिकॉज DI टेक्स टाइम, ठीक है, DI टेक्स टाइम, तो मैं आगे बढ़ जाऊंगा। देन आफ्टर दैट यस, अब जैसे दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम क्वाड्रेटिक इक्वेशन, लेकिन लेकिन इस क्वेश्चन में काफी ज्यादा कैलकुलेशन होगी, तो ये लेंथी क्वेश्चन होगा, इसको बाद में करेंगे, ये लेंथी क्वेश्चन होगा, इसको बाद में। देखो पिछले काफी क्वेश्चन हमारे गए हैं जो डेटा सफिशिएंसी के थे, तो माय पर्सनल स्ट्रेटजी वुड बी कि मैं उनको पहले करता, क्वाड्रेटिक भी मैं पहले करता हूं, बट दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन सीम्स टू बी लेंथी बिकॉज तीन स्टेटमेंट्स हैं यहाँ पे, और तीन स्टेटमेंट्स हैं दिस कैन डेफिनेटली टेक सम टाइम, तो आई कैन, और यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स एक्सप्रेशन भी गिवन है, ऑल्दो इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बट इट विल टेक टाइम, इट विल टेक मोर देन 2 मिनट्स, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। ये जजमेंट मुझे अभी तभी की तभी करनी है, तो इसलिए मैं इसको भी स्किप करूंगा, बट इसको मैं मार्क फॉर रिव्यू करूंगा बिकॉज मुझे लगता है कि आई कैन डू इट लेटर, ठीक है। देन क्वेश्चन 19, अब तीन क्वांटिटीज हैं, लेकिन ये क्वेश्चन है फ्रॉम द टॉपिक ऑफ एजेस, एजेस का, ऑल्दो तीन क्वांटिटीज हैं लेकिन एजेस का क्वेश्चन है, और एजेस का क्वेश्चन जनरली आई फाइंड इट इजी, द टॉपिक ऑफ एजेस, और मुझे लगता है इसको मैं 2 मिनट के अंदर भी कर सकता हूँ बिकॉज आई एम वेरी क्विक, ऑल्दो तीन क्वांटिटीज हैं बट आई कैन डू इट विद इन 2 मिनट्स, मैं कर लूंगा इसको, तो आई विल अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देयर आर 3 सीरीज ओवर हेयर, लॉजिक आइडेंटिफाई करना है, देन इनकी वैल्यूज निकालनी है, और फिर थर्ड में अप्लाई करना है। तो नंबर सीरीज के क्वेश्चन डुएबल होते हैं, बट दिस सीम्स टू बी अ लेंथी क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन आगे ऐसे भी आएंगे शायद जो थोड़े से कम लेंथी होंगे, तो वो कर लेंगे हम लोग, ये लेंथी लग रहा है मेरे को, वी कैन स्किप इट फॉर द टाइम बिंग, ठीक है। Then, अब एक और क्वेश्चन आ गया आपका 21, लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे है, दिस इज द क्वेश्चन ऑफ इन्वेस्टमेंट पार्टनरशिप, ठीक है, पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, तो दिस क्वेश्चन आई कैन डू बिकॉज फिलर बेस्ड क्वेश्चन, डेटा सफिशियंसी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मुझे इजी लगते हैं, आई हैव कॉन्फिडेंस इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, तो आई विल अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन बिकॉज मुझे टेक्निक पता है कि कैसे इन क्वेश्चन को करना चाहिए, एंड दोज टेक्निक्स आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन इन माई क्लासेस, यू कैन गो थ्रू दोज क्लासेस, ठीक है, तो आई विल अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन, ठीक है। इस तरीके से आपको अप्रोच करना है, जैसे कि क्वेश्चन है आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस, तो एक क्वेश्चन जब मैं पढ़ूंगा, जब व्हेन आई रीड दिस क्वेश्चन, तो मुझे बहुत सारे वेरिएबल्स लग रहे हैं कि काफी सारी सिचुएशन दे रखी हैं, आफ्टर 2 आवर्स अनदर टूरिस्ट बस, दे आर एक्सपेक्टेड टू क्रॉस, ड्यू टू ऑनसेट ऑफ बैड वेदर 12:30, तो काफी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है क्वेश्चन, सो आई विल स्किप दिस क्वेश्चन, और पर्सनली टाइम स्पीड डिस्टेंस अगर मेरा थोड़ा वीक है तो फिर मैं इसको स्किप कर दूंगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब ये क्वेश्चन आ गया आपका फ्रॉम नंबर सीरीज, ये क्वेश्चन आपका एक और आ गया फ्रॉम, बट दिस इज अ डीआई क्वेश्चन, ये एक डीआई क्वेश्चन है, तो डीआई क्वेश्चन है, इसमें 3-4 क्वेश्चन होंगे, इसमें मिसिंग वैल्यूज है, दिस इज अ न्यू टाइप ऑफ डीआई विच आर बीइंग आस्क्ड दिस डेज, तो मिसिंग वेरिएबल्स होते हैं, उनकी वैल्यूज निकालनी होती है, उसके बेसिस पे क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, बट सिंस दिस इज अ डीआई क्वेश्चन, तो यू हैव टू बी स्मार्ट कि मुझे अभी ये करना है कि नहीं करना है, ठीक है। और आपको अपनी स्ट्रैटेजी को इंप्रोवाइज भी करना होगा बिकॉज आपको पता है आपने यहाँ से जितने सॉल्व कर दिए हैं दोज विल बी मार्क्ड ग्रीन, तो जो ग्रीन मार्क हो गए मतलब आपने वो सॉल्व करे हैं, और आई विल से उन्हीं को आंसर करना जिनके लिए आप श्योर हो, ताकि आपको पता चलेगा कि कितने नंबर मेरे आ गए हैं अभी, हाउ मेनी नंबर्स आई हैव सिक्योर्ड, उसके हिसाब से फिर आप आगे डिसीजन ले सकते हो, ठीक है ना, बिकॉज एटलीस्ट सेक्शनल कट ऑफ तक हम पहले उतने सॉल्व कर लें जितने हमारी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाए, उसके बाद वी कैन मॉडिफाई आवर स्ट्रेटजी इफ वी वॉन्ट,
ठीक है, तो ये हमारे डीआई के क्वेश्चन हो जाएंगे। उसके बाद दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम पाइप्स एंड सिस्टम्स। तो पाइप्स एंड सिस्टम्स है, इसमें पूछा विच ऑफ द ऑप्शन वुड बी पॉसिबल। तो वुड बी पॉसिबल है, इसका मैं डेटा पढ़ूंगा रिगार्डिंग दिस। तो पढ़ने के बाद अगर मुझे समझना है, तो जैसे मुझे इस क्वेश्चन में जो है, मैंने जब पढ़ा है कि ये क्वेश्चन मैं कर सकता हूँ, ओके, पढ़ के इसमें क्योंकि लिखा है टू इनलेट पाइप्स है, आउटलेट पाइप है, और टू ऑफ द थ्री पाइप्स रिमेन ओपन फॉर 20 आवर्स। तो कौन सा ऑप्शन पॉसिबल है, पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन है। तो मैं अगर कुछ मैं इसमें यू नो सब्स्टिट्यूट करके भी देख सकता हूँ अपने आंसर में, तो उस तरीके से सो आई कैन गो विद दिस क्वेश्चन, गो फॉरवर्ड विद दिस। फिर उसके बाद आपका जैसे क्वेश्चन नंबर 28 है, ठीक है, इसमें क्या गिवन है, देयर आर थ्री स्टेटमेंट्स। तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट्स है, क्वेश्चन ऑफ डेटा सफिशियंसी है फ्रॉम द टॉपिक ऑफ सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट। तो आई अरिथमेटिक इज माई स्ट्रॉन्ग एरिया, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट भी मैं सही से कर लेता हूँ, एंड सिंस दिस इज अ डेटा सफिशियंसी क्वेश्चन, सो आई कैन गो फॉरवर्ड विद दिस, बिकॉज डेटा सफिशियंसी में मैं डायरेक्टली यू नो आई डोंट स्टार्ट राइटिंग इट डाउन। मैं पहले इसको पढ़ के समझता हूँ कि वॉट इज द वेरिएबल विच आई हैव टू कैलकुलेट। लाइक हियर आई हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ आर, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है। तो अगर टाइम है और प्रिंसिपल है तो आर निकाल लूंगा, बिकॉज तीन वेरिएबल्स होते हैं, समथिंग लाइक दैट। तो उसके बेसिस में मैं यहाँ पे जजमेंट कर लूंगा, ठीक है। देन दिस इज द क्वेश्चन फ्रॉम द टॉपिक ऑफ एजेस। तो ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन हो सकता है, बट अगेन इट डिपेंड्स इफ यू हैव प्रैक्टिस दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन जो होता है जिसमें बोलते हैं somebody is being born after 2 years, then another child is being born, तो दिस क्वेश्चन इज प्रोन टू मिस्टेक, सिली मिस्टेक होने के थोड़े इसमें चांसेस होते हैं ऐसे टाइप के क्वेश्चन में। तो वी हैव टू बी, अगर हमने इसकी प्रैक्टिस अच्छी करी होगी, देन वी कैन डेफिनेटली डू दिस क्वेश्चन ऑल्सो। एंड लास्टली अ क्वेश्चन फ्रॉम नंबर सीरीज। अब ये नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, द प्रीवियस क्वेश्चन ऑफ नंबर सीरीज वॉज लेंदी, बट ये क्वेश्चन उतना लेंदी नहीं है, ठीक है, बिकॉज इसको देख के आप जब इसको देखोगे आपको समझ में आएगा। हाँ, पैटर्न भी उतना मुश्किल नहीं है, पैटर्न भी समझ में आ रहा है हमको, ठीक है, और तीन वैल्यूज निकालनी है और किस कौन सी दो वैल्यूज का सम 13810 है, ये क्वेश्चन मैं कर सकता हूँ। तो इस तरीके से गाइज वी हैव टू इम्प्रोवाइज इन द एग्जामिनेशन, वी हैव टू बी अवेयर ऑफ आर वीक एरियाज एंड स्ट्रॉन्ग एरियाज, ठीक है, ऑल्सो बिटवीन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। लाइक फॉर एग्जाम्पल, डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन मतलब मैच द फॉलोइंग, डेटा सफिशियंसी, क्वांटिटी बेस्ड, स्टेटमेंट बेस्ड, फिलर्स। तो सम ऑफ द टाइप्स ऑफ क्वेश्चन वुड बी योर स्ट्रॉन्ग एरिया। तो एक तो स्ट्रॉन्ग एरिया वीक एरिया होता है आपका टॉपिक्स में, एंड अनदर स्ट्रॉन्ग एरिया वीक एरिया इज बिटवीन द स्ट्रक्चर ऑफ द क्वेश्चन, वेदर द क्वेश्चन इज स्टेटमेंट बेस्ड और डेटा सफिशियंसी और क्वांटिटी बेस्ड, ठीक है। तो ये सारी चीजें आई थिंक विल हेल्प यू इन द एग्जाम, वट एवर आई हैव डिस्कस्ड। बाकी ये जनरल गाइडलाइंस तो मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ, सो बी यू नो कीप दिस थिंग्स ऑल्सो इन टू माइंड बिफोर यू गो इन टू द एग्जाम। एंड इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लास्टली जो मैंने बोला कि डोंट गो विद अ रिजिड माइंड सेट, फ्लेक्सिबल होकर आपको जाना है, कोई एक सेट पैटर्न या सेट थिंकिंग के हिसाब से नहीं जाना, डिपेंडिंग अपॉन द डिफिकल्टी लेवल ऑफ द एग्जाम आपको थोड़ा बहुत वहां पे मॉडिफाई करना होगा। सो आई थिंक द वीडियो वुड हैव बीन हेल्पफुल टू यू, सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड। इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज यू कैन हिट द लाइक बटन एंड यू कैन सब्सक्राइब द चैनल। ऑल्सो दोज ऑफ यू हु हैव नॉट जॉइंड आर टेलीग्राम ग्रुप, यू कैन जॉइन आर टेलीग्राम ग्रुप, एंड इफ यू वॉन्ट टू नो एनीथिंग एनी इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द कोर्स, यू कैन कॉल ऑन आर हेल्पलाइन नंबर 9999466225। ओके गाइज, थैंक यू वेरी मच। तो आई वुड लाइक टू गेट योर फीडबैक अबाउट दिस वीडियो इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, डू गिव योर फीडबैक। ओके, सो ऑल द वेरी बेस्ट, गुड बाय, जय हिंद।